आज हम जानेंगे बच्चों के लिए अभिशाप बनी काली खांसी के बारे में। आइए जानते हैं कि काली खांसी क्या है, कैसे होती है और इसके क्या प्रभाव होते हैं। काली खांसी यह बीमारी अक्सर बच्चों में पाई जाती है, जो एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है। असल में यह बीमारी हेमोफाइलस परक्यूटिस नामक बैक्टीरिया के कारण होती है। इस बैक्टीरिया का पता सबसे पहले बेल्जियम के जूल्स बोर्टेग और फ्रांस के ऑक्टेव गेंगू ने लगाया। यह खतरनाक बैक्टीरिया बच्चों के फेफड़ों में जाने वाली सांस नली के ऊतकों पर आक्रमण करता है। इसमें बच्चा खांसते खांसते परेशान हो जाता है, यहाँ तक कि उसका दम फूलने लगता है। जब इस रोग से पीड़ित बच्चा खांसता है तो उसके बहुत सारे बैक्टीरिया हवा में बच्चे के चारों तरफ फैल जाते हैं। ऐसे में अगर कोई स्वस्थ बच्चा उस रोगी बच्चे के आसपास होता है तो यह बैक्टीरिया उसके सांस द्वारा उसके शरीर में भी प्रवेश कर जाता है और वह भी काली खांसी से प्रभावित हो जाता है। इस रोग की प्रारंभिक अवस्था में बच्चे की नाक बहनी शुरू हो जाती है और हल्का बुखार रहता है। फिर धीरे धीरे बच्चे को खांसी आनी शुरू हो जाती है। यह रोग बच्चे को 1 या 1.5 महीने परेशान करता है। अगर समय रहते इस रोग का उपचार न कराया जाए तो बच्चे की मृत्यु तक हो जाती है। वैज्ञानिकों के अथक प्रयासों से इस रोग के लिए एक टीके का आविष्कार कर लिया है। यह टीका बच्चे को जन्म के 1 या 2 महीने बाद लगाया जाता है, जिसके कारण बच्चे को जीवन भर काली खांसी नामक बीमारी से छुटकारा मिल जाता है। प्रत्येक माँ बाप को अपने बच्चों को इस जानलेवा बीमारी से छुटकारा दिलाने के लिए यह टीका अवश्य लगवा लेना चाहिए।